दोस्तों, अगर आपके आईपैड या आईफोन में गेम खेलते समय माइक ऑन करते ही अगर गेम का साउंड चला जा रहा है तो ये वीडियो आपके लिए ही है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। फॉर एग्जांपल, मैं एक गेम खेल रहा हूँ और यहाँ मैंने माइक को बंद करके रखा हुआ है, तो मुझे गेम की साउंड अच्छे से आ रही है और मेरे टीममेट्स क्या बोल रहे हैं ये भी मुझे अच्छे से सुनाई देगा। लेकिन जैसे ही मैं माइक को ऑन करता हूँ तो एकदम से आप देखेंगे कि गेम का साउंड चला गया। तो इस प्रॉब्लम को परमानेंटली सॉल्व करने के लिए आपको एक छोटा सा एप्पल का टाइप सी या फिर लाइटनिंग टू 3.5 mm जैक लेना पड़ेगा। यह टाइप सी टू 3.5 mm जैक मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप ये एप्पल का ही लें, क्योंकि हो सकता है दूसरे ब्रांड का लेने से आपके डिवाइस में ये काम नहीं करेगा। क्योंकि मैंने भी एक बार वन प्लस का जैक यूज़ किया था जो काम नहीं किया। अब मैं आपको ये अपने हेडफोन से कनेक्ट करके दिखाता हूँ, आप चाहे तो ईयरफोन से भी कनेक्ट कर सकते हैं। अब मैं एक और गेम खेलूंगा, लेकिन इस बार मैं ऑडियो जैक से कनेक्टेड हूँ। अब हम चेक करेंगे कि माइक ऑफ रहने पर हेडफोन में गेम का साउंड आ रहा है या नहीं। तो ये माइक ऑफ है। अब हम हेडफोन पे चलते हैं। आप अच्छे से सुन पा रहे होंगे कि गेम का साउंड आ रहा है, लेकिन क्या माइक ऑन करने पर भी ये साउंड आ रहा है या नहीं, ये होगा हमारा रियल टेस्ट। तो चलिए माइक को ऑन करते हैं। तो ये दोस्तों, मैंने माइक को ऑन कर लिया है। अब मैं हेडफोन में साउंड को चेक करता हूं। तो ये दोस्तों, आप क्लियरली सुन पा रहे हैं कि माइक ऑन करने के बाद भी गेम का साउंड अच्छे से आ रहा है। इतना ही नहीं, आप अपने टीममेट्स के वॉइस को भी क्लियरली सुन पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।